है कि सुबह उठ के जब हम लोग दौड़ते हैं तो वेट कम होता है और फुर्ती आती है। अच्छा अच्छा, और कोई तरीका भी बता दें फिट रहने और का? क्या बताएं? जो लोग आपको देख रहे हैं वो लोग एक्सरसाइज सीखें। देखिए, छत पे आके थोड़ा सा वार्म अप कर लेते हैं। अच्छा, दौड़ने के बाद करना पड़ता है क्या? अरे दौड़ने से पहले मतलब आप भी ना। अच्छा, ये ट्रिक है। हाँ, तभी तो फिट रहते हैं। 1 मिनट, क्या हो गया? आवाज क्या आ रही है? लगता लड़ाई हो गई ना किसी की। अरे नहीं नहीं कुछ दिख तो नहीं रहा है उधर कहीं। भंडारा हो रहा है लग रहा है अच्छा, उधर। हमें तो नहीं सुनाई दे रहा है। हाँ, हल्का सुनाई भंडारे दे का रहा है। अनाउंसमेंट हो रहा है शायद ना। लेकिन फिटनेस में पूड़ी नहीं खानी चाहिए। अरे वो तो वर्कआउट तो डाइट वाइट तो अपनी जगह है, भंडारा तो प्रसाद है ना, वो तो खा लेना टी शर्ट में चाहिए। जो लिखा है बड़ा अच्छा लिखा है। ये टी शर्ट ऐसे पहन लिए। अच्छा अच्छा। अरे दादा, भंडारा चालू होने वाला है, चलो चलते हैं। अरे लेकिन डाइट और फिटनेस में नहीं खाना अरे चाहिए। सुबह पॉटी करेंगे सब साफ हो जाता है।